Assalamu alaikum everyone, welcome to Live with HSY. सबसे पहले I apologize that I'm a couple of minutes late. As you know, life का मस्का क्या है कि साथ साथ real life is also happening. And real life में साथ साथ what happens is that you have to make sure that everyone else at home is safe and well. आप जानते हैं कि मेरी वालदा की थोड़ी सी तबीयत खराब है, तो अभी I was just looking at her and I've just come back. I don't know why I feel like the phone is so far away from me today. क्या हाल है सबका? How is everyone? Good to see everyone. How are you? Good, Naila. How are you? I don't know why I'm feeling the phone is really far away. One second, guys. Give me one second. Let me move the phone a little closer. Is everyone can still see me? Hi. How are you? Good, Naila. How are you? Good to see you guys. So, guys, I'm really excited today because I have someone coming on the show who I last saw at my own talk show. एंड उसके बाद से आई मुझे बहुत मौका मिला उसकी बहन से बातें करने का, हु इज ऑल्सो मैरिड टू अ वंडरफुल गाय, बट दिस बोथ ही सिस्टर्स आर वंडरफुल, बट ये आई हैव नॉट गॉटन अ चांस टू हैंग आउट विद नाउ वेरी मच एंड शी इज ऑन टुडे. आई ऑल्सो वांट टू से दैट कुछ दिन होते हैं ना व्हेन यू वांट कि दिल करता है कि समवन कम्स ऑन हु बहुत ही कोई हो, someone who has a lot of energy. Whenever I'm around or whenever I've seen her, मुझे लगता है कि इतनी ज़्यादा energy है, and positive energy, not just energy, not just like massive energy, but really positive energy, happy energy, professional energy. And today I thought we must hang out with her. So I'm going to connect with you guys. Hi, how are you? Good to see everyone. Sorry. Please have a session with Shahid Afridi. I'll ask Shahid. I know Shahid is probably busy with his family, but I'll definitely ask. But I want to take my guest today, who I'm super excited to have, more than she knows, because I'm actually excited to have her because she's going to give me some super positive energy today, and that's going to be good. Hi. Hi. क्या हाल है? How are you? क्या हाल है आपके? मैं बिल्कुल ठीक हूँ. आप कैसे हैं? आप कैसे हो? बिल्कुल. मैं sorry, सबसे पहले तो मैं sorry कहूँगा कि तुम हमेशा professional की तरह मुझे exactly time पे message कर चुकी थी कि शेरू आपके कोई इरादे हैं जान पे आने के, क्या हो रहा है? मैं भूल गई, मैंने कहा शायद मैं रेडी हूँ. आई थिंक शेरू इज बिजी समवेयर और कोई अपडेट नहीं है. इट्स ओके. सॉरी मेरी जान. नाउ वी आर एब्सोल्युटली हियर. हुआ क्या था कि आजकल योर मॉम इज फाइन, बिल्कुल ठीक है आंटी. अम्मी थोड़ी सी उनकी तबीयत खराब है, और इस सिचुएशन में क्या होता है, इतने लोग हैं बाहर जो जिनकी पेरेंट्स की फैमिली की किसी कोई तरीके तबीयत खराब होती है. पता है हम लोग लॉकडाउन को समझते हैं सिर्फ लॉकडाउन है, मगर लॉकडाउन के अलावा हर बंदा इतना डरा होता है हॉस्पिटल जाने से, डॉक्टर से मिलने से, कि वो एक्सपोज ना हो जाएं, उन कुछ यू नो इतनी ज्यादा टीवी पे देखे. एग्जैक्टली, टीवी पे इतना कुछ है, हर वक्त जब भी आप न्यूज ऑन करते हैं तो देयर इज समबडी डाइंग फ्रॉम दिस, और लोग बहुत डरे हुए वाकई, बिकॉज मैं भी बहुत डरी हुई हूँ. इंसान बाहर खाना ऑर्डर करने के लिए भी सोच रहा है कि करे या नहीं, करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए. सो या इट्स गेटिंग वेरी डिफिकल्ट फॉर एवरीबडी, बट आई होप कि एवरीबडी इज कोपिंग अप विद इट. Because you know it's a difficult time for everyone, not just one person, not just you know with me or with you. It's like puri duniya is waqt aisa guzar rahi hai. Puri duniya ek ajeeb kashmakash mein phansi hui hai, aur kuch samajh nahi aa rahi ki iski solution kya hai, nahi kya hai. Mujhe tum hamare paas hamesha kitni achhi positive energy hoti hai. Jab bhi main tumhe dekhta hu, mujhe lagta hai ki ek energy nahi but positive energy hoti hai. Tum bahut you fill a room with positive energy. Abhi main tumhara ek ad dekh raha tha. मगर अभी तुम्हारा एक एड देख रहा था, किस चीज का था? यू ऑन द छत पे तुम थी, तुमने बड़ा प्यार सा कुर्ता पहना था, किस चीज का था अभी? आई थिंक वो बोनस का कमर्शियल था. हाँ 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 हाँ. एंड उस वक्त था मेरे को, तो कभी होता है बस कि आप बैठे होते हैं यू स्टार्ट फीलिंग अ लिटिल डाउन, लाइक आई एम फीलिंग अ लिटिल लो टुडे, एंड देन यू सी एन एड. हाउ डस सो इट मेक्स यू हैप्पी? वाओ, इट डस. हाउ डू मीना, हाउ डू यू कीप दैट एनर्जी? हाउ, वेयर डस इट कम फ्रॉम? व्हाट्स द सोर्स? I don't know, Sheru. I think मुझे ना लोगों से बात करके बहुत अच्छा लगता है. I really like talking to new people. जिस तरह मेरी और आपकी डेली बात नहीं होती, बट वेन एवर वी मीट लाइक ये हमारे अंदर एक ऐसी पॉजिटिव एनर्जी आपस में है कि मैं बहुत प्यार से मिलती हूँ हमेशा, और नॉट विद यू नो जस्ट वो लोग जिनको मैं जानती हूँ, बट विद एवरीबडी. इट जस्ट मेक्स मी हैप्पी. मुझे लगता है कि यू नो काइंडनेस इज लव. तो अगर आप किसी से काइंडनेस से बात कर सकते हैं तो दैट इज लव, एंड यू गेट उसको आपको रिएक्शन में वही लव वापस मिलता है. सो आई थिंक वी आर अट्रैक्टिंग पॉजिटिव एनर्जीज साथ में. आई थिंक वो पॉजिटिव एनर्जी तो जो अट्रैक्ट करती है वो तुम्हारे फैंस के भी है. नाउ लुक एट द नंबर्स ऑफ पीपल हु फॉलो यू. इट्स क्रेजी.
इट्स क्रेजी माशाल्लाह और मैं जो भी मुझसे ये सवाल करता है मैं उनको यही जवाब देती हूँ कि आई डोंट नो कि क्या रीजन है कि लोग इतना प्यार करते हैं एंड आई एम वेरी ग्रेटफुल और मुझे अपनी वर्थ इसलिए पता चलती है मुझे अपनी रियल लाइफ में वर्थ पता चलती है अपने फैंस की वजह से कि वो लोग इतना प्यार करते हैं दे मेक मी फील वेरी स्पेशल हर टाइम आप अपना सुबह उठो यू चेक योर सोशल मीडिया और आपको इतने प्यारे प्यारे उन्होंने अभी आई सॉ सुबह एमन के फॉलोअर्स का किसी ने केक बना के लगाया हुआ था कि नो कॉन्ग्रेचुलेशन Amen, or we are good to see you on screen back. So you know, it's love. Yeah, people follow you like crazy, and I think also tumhari zindagi ke andar bhi they also want to know what everything is happening in your life. And plus, tum log share bhi bahut karte ho. Kya mushkil hai is aisi light ke niche rehna mushkil hai ya tumhe aadi ho gayi ho? I think ऐसा मैं मेरे पास कुछ होता नहीं है जो मैं छुपा सकूं लोगों से. तो whatever I do, I just try कि मैं लोगों को दिखाऊं. लेकिन जितना उनको दिखना चाहिए जितना वो देख सकते हैं और मैं इस तरह मैं अपनी ज्यादा पोस्टिंग पिक्चर्स से मैं अपनी बहुत पोस्ट करती हूँ बिकॉज आई लाइक माय यू नो यूजिंग माय ओन प्लेटफॉर्म टू प्रमोट माय सेल्फ सो व्हाई नॉट या व्हाई एब्सोल्युटली व्हाई नॉट ये तो बहुत स्मार्ट चीज है तुम्हारी तस्वीरें आती भी बहुत अच्छी हैं हाँ सो व्हाई नॉट मैं बड़ी पुरानी पुरानी तस्वीरें सेव करती हूँ और उनको फिर पोस्ट करती हूँ एंड आई लाइक कि मैं लोगों तक वो चीज पहुंचा सकूं जो मुझे भी पसंद है और उस चीज के वो मेरे दिल के बहुत करीब होती हैं जो भी पिक्चर्स मैं अपलोड करती हूं जो भी कैप्शंस होते हैं सो वो एक अच्छे मोमेंट्स होते हैं जिनको मैं कैप्चर करती हूं एंड आई वांट पीपल कि ये देखें कि नो ये भी है तो वो तो तुमने सबको दिखाई दिया कि तुम हो और ये कोई डिनाई नहीं कर सकता कि तुम कहीं जा भी नहीं रही ये तो बहुत अच्छी बात है नहीं आई एम स्टे हियर इंशाल्लाह ओह यू आर स्टेइंग देयर इज नो डाउट एंड इंशाल्लाह यू विल गोइंग टू सी मेनी मोर हाइट्स मैं एक सवाल पूछूंगा बहुत से लोग समझते हैं कि बहुत सेलिब्रिटीज जो होते हैं वो अपने जो सोशल मीडिया यूज करते हैं वो यूजली किसी पीआर कंपनी से करवा रहे होते हैं या किसी से खुद किसी और से कैप्शन लिखवा रहे होते हैं मिनाल क्या करती है नहीं मैं किसी पे ट्रस्ट नहीं कर सकती कि मैं अपना सोशल मीडिया उसके हैंडओवर कर दूं बिकॉज आई थिंक इट्स माय प्राइवेट थिंग उसको मैनेज करना उस पे जो भी पोस्ट है जो भी पिक्चर्स हैं व्हाटएवर कैप्शन जो मेरे लिए ठीक है आई एम गोना डू दैट बिकॉज आई हैव सो मेनी फ्रेंड्स जिनसे मैं बात करती हूँ थ्रू माय इंस्टाग्राम आई थिंक आई डोंट यूज माय व्हाट्सएप बट आई यूज माय इंस्टाग्राम मोर टू बी यू नो कनेक्टेड विद माय फ्रेंड्स इवन डीएम Yeah, through DM, through pictures or through videos and through commenting. So yeah, I enjoy it, but I can't trust anyone to, you know, handle my own social media because क्यों? I think ज़रूरत नहीं है. I can do it. Not easy for me, by the way. मुझे तो DM नहीं होता. मुझे लोग बहुत लिखते हैं. मैं हमेशा कहता हूँ तस्वीर के पीछे लिखते हैं. मैं अपने friends की बात कर रही हूँ. Fans को जवाब देना थोड़ा मुश्किल हो जाता है. I was telling my mom के मम्मा मैं सोती हूँ रात में अपना पूरा चेक करके ना कि लोग इतने प्यार से लोग मैसेजेस करते हैं I can't reply to everyone but I read messages जो आपके अदर इनबॉक्स होते हैं या I read तो उधर इतने अच्छे अच्छे मैसेजेस होते हैं कल मुझे एक मैसेज मैंने पढ़ा कि यू नो आई प्रेड फॉर यू एंड यू आर सो यू आर माई इंस्पिरेशन मुझे इस तरह के मैसेज इतने क्यूट लगते हैं लोगों के मैं कहती हूँ लोग अपना टाइम निकालते हैं टू मैसेज अस बिकॉज टाइम इज वेरी इंपॉर्टेंट सबकी जिंदगी में आपको बता यही मैं सबको सोच रहा था बताते रहता हूँ कि अभी भी फॉर एग्जाम्पल जो लोग आते हैं अब मेरा क्या मकसद था मैं बताते रहता हूँ कि मैं जब मैंने अपने इंटरव्यू शुरू किए ये मैंने अपने लिए शुरू किया टू बी ऑनेस्ट विद यू बिकॉज मैं घर पे था मैं भी तुम्हारी तरह बहुत पीपल्स पर्सन हूँ मुझे शौक है कि भाई एक दूसरे से बातें करें और मैंने देखा कि हर बंदा इस वक्त कहता था डिप्रेस है घर पे टीवी देखो कोई फ्लां फ्लां फौत हो गए ये हो गया बिजनेस नहीं खुलेगी अब इस पॉलिटिशन नहीं करते उस हमारे पास कोई पॉजिटिव स्पेस नहीं थी सो आई थॉट व्हाई नॉट स्टार्ट दिस पर जब मैंने स्टार्ट किया अभी भी देख लो माशाल्लाह से इतने लोग जो फॉलो कर रहे हैं ये लोग फॉलो कर रहे हैं इनके पास भी बहुत और चीजें करने की होंगी मगर इतना प्यार देते हैं स्पेशली आपको मिनाल आपको तो बहुत ज्यादा प्यार मिलता है आपको फील होता है कि इतने प्यार के साथ आपके ऊपर एक सर्टन सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी भी है बिकॉज आप अब बन गए एक आईकॉन एक बेंचमार्क बहुत से यंग लोगों के लिए क्या वो आप दिमाग पे रखते हो जब आप कोई चीज पोस्ट करते हो जी बिल्कुल आई थिंक इसी वजह से लोग बहुत ज्यादा प्यार करते हैं बिकॉज एमन और मैं क्योंकि मैं जब भी अपनी बात करती हूँ मुझे मेरी इंस्पिरेशन मेरी बहन है मेरे लिए सो मैं हमेशा उसको देखती हूँ मैंने हमेशा एक्टिंग में भी उसको देखा आई नीड हर सजेशंस आई वांट हर टू मेक डिसीजंस फॉर माय सेल्फ बिकॉज यू नो आई जस्ट मैं उसको देखती हूँ और मैं ये सोचती हूँ कि आई डोंट नो हाउ वी कैरीड आवरसेल्फ यहाँ तक
बिकॉज बहुत मुश्किल है शेरू, उतना कॉम्पिटिशन है, गिन चुन के 5-6 लोग हैं जो आगे पीछे आपको वही नजर आते हैं, उन लोगों में अपनी जगह बनाना, और वो भी एक डिफरेंट तरीके से, बिकॉज कुछ रिस्ट्रिक्शंस भी होती हैं, कुछ चीजें भी हैं, आपने देखा होगा इमनों में इतने ज्यादा सोशल नहीं है, वी नॉट, हम बहुत इजीली हर जगह पे नहीं नजर आते, बिकॉज वी ट्राई टू यू नो जस्ट कीप अवर पर्सनल लाइफ टू यू नो टू आवरसेल्व्स, या टू आवरसेल्व्स, बिकॉज पूरा दिन हम काम करते हैं और फिर रात में भी आप बाहर कहीं निकल जाओ, सो आई नीड टाइम, एंड मुझे लगता है रिस्पॉन्सिबिलिटी मेरी भी ये है कि जो भी चीज मैं थ्रू अपने, जिस तरह से आपको पता है आजकल इंस्टाग्राम इज अ बिजनेस, इंस्टाग्राम इज अ बिजनेस, सो वट एवर आई पोस्ट, जो भी मैं लाइक ब्रांड की इंडोर्समेंट होती है वट एवर, आई ट्राई कि वो भी कोई बेवकूफी ना हो, बिकॉज मैं तो आई एम यू नो मैं तो उस चीज को प्रमोट कर दूंगी, लेकिन लोग उससे फिर पता नहीं लोगों के दिल में क्या होगा कि दे आर प्रमोटिंग बैड थिंग्स, दे आर प्रमोटिंग दूसरी चीजें, और जो चीज शायद बहुत ओवर प्राइज हो उनके लिए मैं उसे प्रमोट कर रही हूँ, और जो चीज उनकी रीच से बाहर हो, क्योंकि नॉट, मुझे लगता है कि जो एक्चुअल प्यार करने वाले लोग हैं ना वो सोशल मीडिया पे नहीं होते. मुझे जो तुमने बात की मुझे यकीन नहीं आ रहा कि तुम ऐसी बातें कर रही हो, बिकॉज ये काफी, देखो यू आर वेरी यंग एंड यू आर वेरी स्मार्ट फॉर बीइंग सो यंग, ये जो सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी बात है बहुत से लोग भूल जाते हैं, बिकॉज फेम ऐसी चीज है, तुम जानती हो, कि एकदम से आपको चेंज कर देती है, आसमान पे ले जाती है, और फिर हम लोग याद नहीं रखते कि जिन लोगों ने आपको बनाया है, जैसे कि आपके फैंस, उनकी आपको बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी भी है, आप अगर उनको कुछ दिखा रहे हैं, उनको कुछ प्रमोट कर रहे हैं, तो उसको सोशली रिस्पॉन्सिबिलिटी होकर करना पड़ेगा. आई डिड नॉट नो दैट यू आर दिस कॉन्शियस, दैट्स अमेजिंग. यार आई एम, मैं बहुत ख्याल रखती हूँ कि मैं क्या पहन रही हूँ, मैं कैसी लग रही हूँ, क्या मैं उन लड़कियों तक वो गलत मैसेज तो नहीं पहुँचाना चाह रही जो मुझे फॉलो करती है, बिकॉज बहुत डिफरेंट डिफरेंट लोग हैं ना इंडस्ट्री में, लोग दूसरे दूसरे लोगों को इंस्पिरेशन उनकी है, मेरी इंस्पिरेशन और मुझसे जो लोग इंस्पायर होते हैं, आई थिंक उनको मैं उनको उस तरह से इंस्पायर कर सकूँ जिस तरह से वो चाहते हैं. आई डोंट वॉन्ट टू यू नो स्टेप आउट बिल्कुल ही ज्यादा, आई वॉन्ट टू बी अंडर, और मैं इस चीज को बहुत रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ आगे तक लेके जाना चाहती हूँ, बिकॉज आई डोंट वॉन्ट ये फेम, मैंने बहुत मुश्किलों से यू नो, आप बहुत इसके लिए स्ट्रगल करते हो, बहुत काम करते हो, अपना दिन रात एक करते हो, यू फेस अ लॉट ऑफ थिंग्स इन लाइफ, यू जस्ट कांट गेट इट एक लाइक ओवर द नाइट, सो जब ये इतनी बड़ी चीज मैंने इतने टाइम तक संभाली है, सो जब तक मैं हूँ आई वॉन्ट टू जस्ट यू नो कैरी इट, जब तक मैं काम कर रही हूँ आगे 4-5 साल, आपको फ्यूचर का कुछ नहीं पता. आपने बड़ी अच्छी बात की, मेहनत की. मैं चाहती हूँ कि वो जो मैंने मेहनत की है ना वो बस ऐसे जाया ना हो जाए. और ये मेहनत की जो बात है, मैं इस पे वापस आऊंगा, बिकॉज बहुत से लोग समझते हैं, और एक्चुअली एक मिथ है कि अगर आप प्यारे हैं और आपके पास फॉलोअर्स हैं तो आप सक्सेसफुल हो सकते हैं, मगर बहुत से लोग ये नहीं जानते कि इसके पीछे काम कितना है. तुमने कहा दिन रात, मैं तो जानता हूं बिकॉज मैं काम जानता हूं, दिन रात कैमरे के नीचे, लाइट्स के नीचे, स्क्रिप्ट पढ़ना, आगे पीछे जाना, डिफरेंट चीजें कराना. Talk us through the mainet. What did, like, जब आप काम कर रहे होते हैं, मिनाल का एक डे क्या है? मेरा एक डे है, मेरा डे स्टार्ट होता है 9:30 in the morning. मैं उठती हूँ और बस उस वक्त मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा होता कि मैं, मुझे शूट पे जाना होता है, मुझे नींद भी बहुत आ रही होती है, बट आई ट्राई टू गेट अप, आई टेक शावर, मैं शूट पे पहुंचती हूँ अराउंड 11, और मैं कॉफी पीती हूँ, आई डोंट डू ब्रेकफास्ट, और उसके बाद नो नाश्ता, बिकॉज मैं सुबह उठते ही दिल नहीं करता खाने का, मुझे बहुत डांट पड़ती है हर किसी से, बट आई जस्ट कांट. नाश्ता खाना चाहिए ना, मैंने पता नहीं, मैंने डाइट करके ना अपने आप को बहुत ज्यादा खराब कर लिया इस चीज में, आई एम वर्किंग ऑन इट कि मैं उठ के नाश्ता करना शुरू करूँ, बट आई मिस वर्किंग दीज डेज यार, जस्ट आस्क मी अ क्वेश्चन एंड मेरी सारा बैक फ्लैश बैक चल रहे हैं दिमाग में, कि मैं सुबह उठती हूँ, ऐसे भाग रहे होते हैं, जल्दी जल्दी जा रहे होते हैं, फर्स्ट सीन का वेट कर रहे होते हैं, बिकॉज फर्स्ट सीन करना बहुत जरूरी होता है कि काम जल्दी शुरू हो जाए ताकि वो एनर्जी पूरे दिन हमारे सेट पर हो. बट शेरू रूटीन एक डिफरेंट है, बट द आप जो अपने आप को कैरी करते हो ना वो बहुत मुश्किल है, बिकॉज एक्टिंग तो एक्टिंग है, बट एज अ पर्सन बहुत से डेज ऐसे होते हैं व्हेन यू डोंट वांट टू वेक अप एंड गो टू वर्क, बहुत से दिन ऐसे होते हैं जहां पर आपका वक्त नहीं गुजरता शूट पे, बहुत सारे लोग होते हैं, बहुत काम होता है, हम बहुत बिजी होते हैं, बट हम हर वक्त टाइम देख रहे होते हैं कि कब 10 बजेंगे, कब मैंने घर जाना है, बिकॉज आप फ्रस्ट्रेट भी हो जाते हो. 11 बजे से लेकर 10 बजे तक एवरी डे संडेज मेरे ऑफ होते हैं, यू नो एक्टिंग इज अ वेरी डिफिकल्ट जॉब, आई थिंक लोग बहुत ज्यादा उसको फॉर ग्रांटेड लेते हैं और कहते हैं कि बहुत ईजी है ये एक्टिंग करना और ड्रामे में आना, बट इसके पीछे जितनी मेहनत होती है वो आई थिंक ऑफसेट जो लोग होते हैं उनको ही पता होती है.
और सिर्फ ये मेरी नहीं, आई थिंक जितने एक्टर्स हैं वो सब इस चीज से गुजरते होंगे आई एम श्योर, बिकॉज वाकई आप डिप्रेस हो जाते हो, आपका आप अपनी फैमिली को बहुत मिस करते हो, जब यू नो आप डेली उठते हैं सब सो रहे होते हैं, भाई आपके स्कूल में है, योर फादर स्लीपिंग, योर मॉम स्लीपिंग, एंड यू आर गोइंग टू वर्क एंड यू आर कमिंग बैक, और रात में योर मॉम इज वेटिंग फॉर यू फॉर डिनर, आपने खाना खाया उसके बाद आप इतने थके हुए होते हो कि वो लोग भी आपकी प्राइवेसी का बहुत ख्याल रखते हैं, देन जस्ट लीव द रूम, बट फिर उसमें भी आप बहुत अलोन फील करते हो कि यार मैं वाकई इतनी थकी हुई हूँ कि मेरा दिल भी करता है मैं उनसे बात करूँ, जाके बैठूँ, लेकिन कभी कभी मेरा दिल भी नहीं करता कि मैं बात करूँ. काम कितनी मेहनत कितनी है, मगर मैं सवाल पूछूंगा मेरे लिए क्या होता है कि मैं जितना आप आगे बढ़ते हो और आगे होते हो उतने आपके दोस्त यार भी जो होते हैं ना वो आपके कॉम्पिटिशन भी होते हैं, वो आपके इर्द गिर्द जो लोग होते हैं दे लाइक यू एज वेल, मगर जितना आप ऊपर जाते हो तो सबसे नीचे सेकंड स्टेप पे वही होते हैं और वो भी आपको चेंज होते हैं, क्योंकि पहाड़ इस तरह का है फेम का और यहाँ बैठने के लिए आपको सबको जगह चाहिए, सलाम भी करना पड़ता है और जूते भी मारने पड़ते हैं, बस हटो हटो हटो, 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 हटो जगह। उसमें भी लोनलीनेस होती है. ये तुम्हारा मेरा लाइक सवाल है कि इस पहाड़ के ऊपर एक लोग एक इंसान बैठे वो एक अलग चीज होती है, मगर तुम्हारा पहाड़ फर्क है. अब ना तुम्हारे पहाड़ पर ना सिर्फ तुम हो मगर तुम्हारी बहन भी है और तुम्हारी शक्ल भी एक जैसी मिलती है, काम के रोल्स भी जो हैं वो भी एक शक्ल के इसी तरह के हैं. हाउ डज दैट वर्क, हाउ डज दैट वर्क? पता है पहली बात ये सवाल इतना अच्छा है और बाकी लेकिन कंपटीशन ये यहाँ पे कंपटीशन बीच में आ जाता है ना, यू सेइंग कि हमारा कंपटीशन मेरा कंपटीशन, वाकई अगर लोग नियरेस्ट देखें तो मेरा कंपटीशन इज माय सिस्टर, बट मैंने कभी उस चीज को फील ही नहीं किया, नेवर एवर इन माय लाइफ फॉर अ मोमेंट, ना एमन ने और ना मैंने. आई थिंक ये मेरी फैमिली में है, मेरे बाबा ने हमें इक्वली हमेशा इतना ट्रीट किया और हम दोनों ने एक दूसरे को हमेशा बहुत इक्वली ट्रीट किया. शिरू अभी भी इस तरह से होता है कि जब मैं कोई चीज शॉपिंग करती हूँ ना एंड आई टेल हर कि एमन मैंने ये चीज ली है, तो उसको पता होता है कि वो चीज उसके लिए भी आनी है. शेयर एवरीथिंग एवरीथिंग. सो हमने कभी, तुमने मुझे इंटरव्यू पे भी कहा था एक दफा, जबकि उसकी शादी हो चुकी है बट हमारी आज तक चीजें सेम होती हैं. मुझे नहीं पता होता मेरे ईद के कपड़े कैसे बन रहे हैं, एमन ने सब तैयारी की हुई होती है. हमारा कभी कंपटीशन आया ही नहीं लाइक काम में. एमन ने मुझे बहुत मोटिवेट किया बिकॉज मैं काफी मोटी थी लाइक 2 साल पहले, आई वॉज एक्चुअली फैट. सो एमन साथ साथ काम करी थी, एमन स्टार्टेड डूइंग लीड प्रोजेक्ट्स एंड मैं भी साथ साथ काम करी थी, बट इट वॉज डिफिकल्ट फॉर मी बिकॉज आपका सामने एक हम शक्ल होना, लोग आपके दिमाग में जो चीजें डालते हैं ना शेरू वो आप नहीं सोच सकते, आप चाहे वो चीजें नहीं सोचते बट लोग आपके दिमाग में आके वो बातें रखते हैं कि देखो तुम्हारी बहन है, देखो तुम्हारी बहन है वो इस तरह कर रही है, वो उस तरह से कर रही है. और मैंने एक दिन इमन से पूछा, मैंने कहा हानी क्या तुम वाकई इस तरह से सोचती हो? उसने कहा तुम्हारा दिमाग खराब है मनाल, कहती मैं तुम्हें चाहती हूँ कि तुम मेरे साथ ऐसे आके खड़ी हो जाओ, मेरे साथ रहो, हम साथ रहें, हम हमेशा साथ रहे. और ये काम ये सिर्फ हमारी एक जॉब है, दिस इज अ जॉब फॉर मी, आई थिंक ये मेरा प्रोफेशन है और ये मेरी जॉब है, बट मेरी पर्सनल लाइफ को ये जॉब ओवरटेक कभी भी नहीं कर सकती. विद माय आवर रिलेशनशिप विद माय सिस्टर वो कभी भी बीच में नहीं आ सकता. दैट्स एन अमेजिंग आंसर. मगर इस सवाल का मैं इसका एक और सवाल है, ये जो अकलमंदी और ये जो दुनियादारी और जो तुम्हारी जो है तो उसके अंदर तुम्हारी एक अंडरस्टैंडिंग भी जो है अपने आप को समझना, अपनी बहन को समझना, रिलेशनशिप को समझना, बिजनेस को समझना, क्या ये मिनाल में हमेशा था या ये बिजनेस के सख्त दुनिया ने उसको सिखाया? आई थिंक मुझे एमन की शादी के बाद सब चीजें समझ आ गई हैं. एमन की शादी से पहले मैं बहुत ज्यादा केयर फ्री रहती थी बिकॉज एमन चाहे मुझसे 28 मिनट्स बड़ी है बट एमन मुझसे बड़ी है, एमन मुझसे अभी भी बड़ी है, 28 मिनट्स बड़ी है, बट मुझे वो फील होता है कि वो मुझसे बड़ी है. मैं उसके सामने ऊंची आवाज में उसको जवाब नहीं देती आज तक, मैं चुप हो जाती हूँ उसके आगे अगर वो कुछ बोल रही होती है. कभी कभी लड़ाई हो जाती है लाइक बहनों में, बट स्टिल कभी इस तरह सी चीजें होती हैं तो आई रन टू एमन के हानी मेरा ये मसला सॉल्व करो, मैं इस चीज में फंस चुकी हूँ. पता नहीं मुझे लगता है इंसान एमन की जब शादी हुई तो मेरे लिए एक बहुत बड़ा चेंज था लाइफ में बिकॉज मेरी हर चीज खुद ही से चल रही थी. मुझे पता नहीं चलता था कि कब
क्या हो रहा है, कौन से प्लान्स बन रहे हैं, हम कहाँ जा रहे हैं, हमारी क्या ट्रिप्स हैं, हमारी क्या चीजें हैं, हमने क्या इन्वेस्टमेंट करनी है, हमने क्या बिजनेस करना है, हमने क्या चीज लेनी है, वो सब कुछ एमन करती थी. और जब एमन की शादी हुई तो मेरे लिए, मेरी जब सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी मुझ पर आई ना, तो वो मुझे बहुत ज्यादा डिफिकल्ट लगा. साथ साथ काम मैनेज करना अपना, साथ साथ अपने आप को मैनेज करना, बिकॉज यू नो इमोशनली इंसान बहुत ज्यादा डिस्ट्रॉय हो जाता है आफ्टर अ पर्सन जो आपके साथ सारी जिंदगी गुजारी हो, उसने उसकी शादी होती है. इट्स नॉट अ सिस्टर सिस्टर, बट एमन इज अ सोलमेट टू मी. सोल सिस्टर, या वी आर सोल सिस्टर्स. आई थिंक बहनों में मोहब्बत होती है, बट हमारी थोड़ी डिफरेंट काइंड की मोहब्बत है. सो मुझे वो भी था, स्ट्रेस बहुत था, बट आई थिंक उन चीजों में भी एमन मेरे पास जब आती थी ना, मुझे कहती थी, मिनाल मेरी शादी हो चुकी है, अगर तुम इतना डिप्रेस रहोगी और तुम अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज को नहीं लोगी, इतना बच्चों की तरह बिहेव करोगी, तो मैं वहां खुश नहीं रह सकती. आप मुझे, तुम मुझे खुश नहीं देखना चाहती, तुम मुझे नहीं देखना चाहती कि मैं बिल्कुल केयर फ्री अपने ससुराल में रहूं, मेरी शादी हुई है, मेरा नया घर है. मैंने कहा हाँ मैं बिल्कुल चाहती हूँ. तो कहती प्रॉमिस करो कि जो भी मसला होगा यू विल ट्राई टू मैनेज इट, और सुकून से उसके बारे में सोचोगी और उसके बारे में पैनिक नहीं करोगी, और अपने आप को समझो, give time to yourself, and now it's time to work on yourself because now you are the only one. कहती मैं जा रही हूँ, या मैं जा रही हूँ थोड़ी सी, like you know, काम भी हम साथ करते हैं, we are in the same field. कहती I am going, but you are here, Manal, and I want you to take my place here, जो मेरी जगह थी. ओवरनाइट तो तुम्हारे, देखो ये ओवरनाइट तो तुम चेंज नहीं आया होगा, बिकॉज ये जो तुम बातें कह रही है तो आप बड़ी बातें होती हैं, और इसको फील करना, इसको अपनाना ओवरनाइट तो हो नहीं सकता. हाउ लॉन्ग डिड इट टेक यू जब तक वो बात सिंक इन हुई? आई थिंक आई एम स्टिल लर्निंग शेरू. आई एम स्टिल लर्निंग. आई एम स्टिल लर्निंग टू बी पेशेंट विद थिंग्स. आई एम स्टिल लर्निंग टू बी काम इन सिचुएशंस. आई एम स्टिल लर्निंग हाउ टू डील विद things in life differently, and I think मैं अभी बहुत ज़्यादा emotionally strong हो चुकी हूँ. So मुझे अब कुछ भी बुरा नहीं लग, मुझे बुरा तो of course हर चीज़ें लगती हैं, but मैं बहुत सी चीज़ों को, जो चीज़ें मेरे लिए ज़रूरी नहीं है ना, I don't take them seriously. मुझे नहीं फर्क पड़ता कोई क्या कह रहा है, कोई क्या कर रहा है, कोई मेरे बारे में क्या बोला, किसने क्या, किसकी लड़ाई हो रही है, किससे क्या हो रहा है. I give time to myself. I wake up. मैं आजकल तो रमजान में बहुत अच्छी रूटीन. I'm working out. I'm reading. I'm giving time to myself. And I think इस क्वारंटीन में भी मुझे बहुत सारी चीजें समझ आ गई हैं. Self love तुम्हें मिला? बहुत ज़्यादा मिला है. Self love तो मुझे शुरू से बहुत ज़्यादा है. मुझे पता कब एहसास हुआ कि तुम लोग जरा से चेंज हुआ हो या सिचुएशन थोड़ी सी चेंज हुई है? एक्चुअली कुछ दिन पहले आई वाज इंटरव्यूइंग मुनीब एंड योर ब्यूटीफुल सिस्टर, और मैं पूछ रहा था, और मैंने एकदम से डिजाइन के बारे में पूछा, मैंने कहा क्या हो रहा है तुम लोगों का लेबल इतना अच्छा चल रहा है, और उसने कहा वो तो मिनाल देख रही है, अब सारा वो देख रही है, मैं तो I don't have time, I'm a mother, वो तो सब कुछ देख रही है. एंड आई थॉट टू माई सेल्फ, अभी मुझे NNN का टीवी पे इंटरव्यू किया था, जहां मुझे लग रहा था कि ये एक दूसरे के बगैर कुछ भी नहीं कर सकती, और अब एकदम से एक जो बहन है वो पूरा ब्रांड देख रही है. दिस इज अ बिग चेंज. Yeah, this is a big change. Actually, जब मैंने wanted to do it ना, I thought for like 6-8 months. किसी को मैंने अपनी थॉट शेयर नहीं की, बिकॉज Eamon was having a baby that time, और मैं, मेरे पास मुझे कुछ करना था, बिकॉज I wanted to do something. I want to, जिस तरह लोगों को, यू नो, मैं चाहती हूँ कि मैं भी, आई वॉन्ट टू बी समवेयर, लाइक यू नो, नॉट एज एन एक्टर, बट एज अ पर्सन, एज अ, पता नहीं, मुझे लगता है कि मुझे कहीं जाना है, कोई जगह है मेरी, मुझे वहां तक पहुंचना है, और मुझे कैसे पहुंचना है वो उसका बड़ा लंबा प्रोसेस है. सो आई एम गोइंग थ्रू एंड आई एम ऑन माई वे एंड आई एम गोना बी देयर इंशाल्लाह, एंड आई हैव वेरी स्ट्रांग you know vision about that. So jab maine sochna shuru kiya, I discussed with Eamon, and Eamon was so busy, and I knew it ki yaar Eamon nahi kar sakti. I started it, or I went on in a complete loss, bahut zyada. To uske baad na mujhe kuch cheeze bilkul samajh nahi aa rahi. Maine kaha yaar maine itni badi cheez to shuru kar li hai, aur wo sari emotions ki aap, you know, having a very famous face in the industry, aur aap koi cheez launch karte hain like small brand. मेरा एक ऑनलाइन छोटा सा ब्रांड है, बट आई एम थिंकिंग एज अ वेरी बिग थिंग इन द फ्यूचर. सो वो बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी थी, मैंने बहुत सोचा, मैंने कहा छोड़ दो यार, एक बार चांस लेना लाइफ में, मैंने कहा देखते हैं ना क्या है, देखते हैं क्या. या सो आई डिस्कस्ड इट विद माय ब्रदर वन डे, एंड ही इज 18 इयर्स ओल्ड. माज, हाउ ओल्ड इज ही? ही इज 18 इयर्स ओल्ड. एंड माज, दैट्स अ कूल नेम. Yeah, so I discussed, मैंने कहा मार्स, मैंने ना बिजनेस शुरू किया था, मैंने देखा सारा कुछ, तो
उसने कहा क्या हुआ, मैंने कहा मास आई वॉन्ट यू, क्योंकि मैं तो एमन तो देखो बेबी में अमल में बहुत बिजी है, मैं शूट पे होती हूँ, मैं सारा टाइम यहाँ पर नहीं देख सकती, बट आई वॉन्ट यू टू बी हेयर ऑल द टाइम, आई वॉन्ट योर सपोर्ट नाउ, आई थिंक यू आर ग्रोन अप, यू आर 18 एंड मैं तो बचपन से काम कर रही हूँ, आई थिंक तुम्हारी अब वो स्ट्रगलिंग वाली जर्नी शुरू होगी, बहुत आराम कर गया मुझे कुछ नहीं देखना पड़ता, यू नो आई एम, मैं बस फोन करती हूँ, मुझे बस चीजें बताता है, मैं आती हूँ रात में, मेरे साथ एक घंटा बैठता है, मुझे सब चीजें बताता है, ऐसी ऐसी चीजें हो रही है, आप ही अब ये हो रहा है, अब हमने आगे ये करना है, अब हमने आगे ये करना है, सो इट्स यू नो आई थिंक ये हमारी फैमिली में कोई चीज है, हम एक दूसरे को बहुत अच्छी तरीके से समझ जाते हैं बहुत जल्दी. I would love to meet your mother because जिस तरह के तुम हो, जिस तरह की तुम्हारी बहन है, और तुम आप कह रहे हो तुम्हारे 18 साल का भाई जो है वो भी इस तरह के काम कर रहा है, ये एक ट्रेनिंग होती है अपनी अम्मियों की, स्पेशली अम्मियों की, अब्बू की भी तो होती होती है, बट अम्मियों के लिए वो एक सीड डालते हैं, वो एक सीड होता है, सीड ऑफ इंडिपेंडेंट थॉट के इंडिपेंडेंट, और एक मुझे लगता है वो जो एक सीड इंडिपेंडेंट थॉट का होता है ना, वो मेरे माँ बाप मम्मा पापा ने इमन और मुझे जरूर दिया, और बिल्कुल दिया, और हमने उसको इतनी अच्छी तरीके से अवेल किया, और फिर वो सीड ना मैंने वो पूरा का पूरा, मेरी कोशिश होती है कि वो किसी तरह से मेरे भाई में चला जाए, ताकि उससे भी मेरे दो छोटे भाइयों में जाए, इट्स अ चेन, मैं चाहती हूँ जो चीजें मैंने सीखी हैं वो सब कुछ वो सीखे, जो चीजें मैं, जिस चीज ने मुझे रोक टोक नहीं है उसे रोक टोक नहीं होनी चाहिए, ही वॉन्ट्स टू ट्रेवल ही कैन ट्रेवल, ही वॉन्ट्स टू लर्न समथिंग न्यू ही कैन लर्न समथिंग न्यू, ही कैन डू एनीथिंग ही वॉन्ट टू, बट आई जस्ट वॉन्ट हिम टू रियलाइज दैट यू नो फैमिली इज द ओनली इम्पॉर्टेंट थिंग इन योर लाइफ, Yes. No friends, nothing. I think this is the only time to realize this कि आपकी family जितनी आपके लिए important है उससे ज़्यादा important आपके लिए कोई भी नहीं हो सकता। ये बहुत आपने गहरी बात कह दी है, because I think हम लोग ये सारे realize कर रहे हैं, especially इस वक्त पे, क्योंकि अब बाहर की आवाजें नहीं है, family के साथ बात गुजारने, अब तो उन कुछ तो लोगों को दिल भी नहीं करता फोन करने का, उसको एक forced relationship होती है। इस वक्त में थोड़ा सा वक्त मिलता है कि देखने के लिए कि family तो आपके लिए जरूरी है बहुत ज्यादा, आई थिंक द मोस्ट इंपॉर्टेंट, मगर साथ साथ आप अपने बारे में ही सोचते हैं कि मेरे लिए क्या जरूरी है, व्हाट डिड मिनाल फाइंड आउट अबाउट हरसेल्फ ड्यूरिंग दिस टाइम, कि तुम्हारे लिए क्या जरूरी था फैमिली के अलावा इस टाइम के लिए? आई थिंक फैमिली मेरे लिए शुरू से इंपॉर्टेंट है, फैमिली इज द नंबर वन प्रायोरिटी इन माई लाइफ शुरू से, आई थिंक आई एम द सेकेंड, बट मैंने ये रियलाइज किया कि आई शुड बी द वन, I should be on the number one. मैं अगर अपना ख्याल रखूंगी और अगर मैं अपने आप को टाइम दूंगी तो मैं अपनी फैमिली को शायद और ज्यादा 100% दे सकूं खुद का। So smart for so young. मुझे अभी realize हुआ है, by the way, I have just started thinking that now. अब इस वक्त में कि नहीं यार, I have to make myself the first priority. मगर ये तुम बहुत जल्दी बहुत ज्यादा सीख गई हो, ये this is quite I'm quite impressed. See, लोगों को इतना पता नहीं होता दूसरों के बारे में, बट दिस इज द ओनली टाइम, सी यू आर गेटिंग टू नो अ लॉट ऑफ थिंग्स अबाउट माई सेल्फ, आई थिंक बहुत सारे लोग हैं जो बहुत सारी न्यू चीजें सीख रहे हैं, और पता नहीं कैसे, बट आई थिंक अगर मैं अपने आप को ज्यादा टाइम दूंगी, अगर मैंने अपने लिए ये चीज सीखी कि आई स्टार्टेड रीडिंग थिंग्स, आई स्टार्टेड वर्किंग आउट जो मैं बहुत टाइम से मिस करी थी, और मैंने अपना एक रूटीन बिल्कुल ऑफ किया हुआ था, आई हैड टू वॉच सो मेनी थिंग्स एंड वो नहीं देख पा रही थी, फैमिली में उस तरह से टाइम नहीं दे पा रही थी, बट मैंने फिर अपनी रूटीन को बड़ा सेट किया, मैंने अपने ऑफिस में भी टाइम देना शुरू किया, मैंने अपने भाई के साथ टाइम स्पेंड करना शुरू किया, आई स्टार्टेड यू नो स्पेंडिंग टाइम विद माई मॉम, मेरी मम्मा सबसे ज्यादा खुश तब होती हैं जब मैं खाना बनाती हूँ, तो मैंने उनको बड़ा खुश किया, शुरू शुरू में बड़ी अच्छी अच्छी चीजें उनको खाने के लिए बना के खिलाई, सो या इट वेंट रियली अमेजिंग फॉर मी. You know what, can I tell you something? सही सही बात बताऊं, अभी तुम एक बात तुमने की है, लोगों को पता नहीं होता, मैं भी इसके आई एम ऑल्सो गिल्टी ऑफ दैट, बिकॉज टू बी ऑनेस्ट विद यू, मैं तुमसे बात करके मैं कुछ वाकई बोल नहीं सक रहा, बिकॉज आई एम क्वाइट सरप्राइज विद द पर्सन आई एम टॉकिंग टू, द मिनाल दैट आई थिंक आई नो, लुक यू आर काइंड, यू मेट मी ना कुछ टाइम पहले, यू काइंड, यू रिस्पेक्टफुल, यू हैव वंडरफुल एनर्जी, बट यू आर far smarter than I ever anticipated, not because I thought you were, I always knew you were smart, yeah I'm getting you. you understand na ki tumhare andar ek thehrav hai aur uske sath sath tumhare andar wo ek wisdom hai,
एंड वो विजडम आप एक्सपेक्ट नहीं करते छोटी छोटी उम्र से आप और स्पेशली जब बंदा फेमस होता है तो आप विजडम बिल्कुल भी एक्सपेक्ट नहीं करते, क्योंकि बंदा गुम जाता है अपने अपनी तस्वीरों में उसमें, और आप सोशल मीडिया देखे तो लगता भी है ओह दिस पर्सन इज क्लियरली लॉस्ट इन देयर, मगर अगर बंदा जाने तो योर क्वाइट द मेंटोर फॉर हमारे यंग यूथ, बिकॉज अगर हमारे यंग यूथ ये सोचना शुरू करें, कितने यंग लोग हैं हमारे पाकिस्तान में, 50% से ज्यादा पॉपुलेशन जो है पाकिस्तान की अंडर द एज ऑफ 30 है, अगर वो जानने के मेहनत मुशक्कत फैमिली वैल्यूज सेल्फ लव आर इम्पोर्टेंट थिंग्स, ये चीजें आई थिंक एक्सपीरियंस के साथ लोग लर्न करते हैं. शेरू, मैंने अपनी जिंदगी में बहुत जल्दी ये चीज एक्सपीरियंस कर ली, और कुछ मैं क्योंकि मैं जब अपने आप को देखती हूँ ना एज अ 21-year-old गर्ल, तो मैं सोचती हूँ कि अभी मैं तो अगर मैं एक नॉर्मल लड़की होती और अगर मैं जिस तरह से और लड़कियां मुझे देख रही घर पे बैठ के, सो मेरी लाइफ थोड़ी उनकी बिल्कुल डिफरेंट होती, और मैं भी किसी को यू नो देख रही होती कि मुझे इन जैसा बनना है, मुझे इन जैसा बनने की कोशिश करनी है. बट आई हैव दिस थिंग और दिस इज समथिंग ऑर्डिनरी जो हर लोगों में नहीं होती, ठीक है. और मुझे लगता है कि यू जस्ट लर्न थिंग्स विद टाइम, क्योंकि मैंने जिस तरह से टाइम देखा है और जिस तरह से अपने आप को इस टाइम में थ्रू आउट कैरी करना, और मैं उस दिन देख रही थी कि मैंने आई स्टार्टेड माई करियर इन ड्रामाज इन 2013, सो इट्स बीन 7 years नाउ. What? It's been 7 years now and I was surprised. Oh my God. It's a long time. That's a long time. 7 years, a long time. You started what? You were what? So young. I was 14, 15. Wow. And we started as child actors. आपने ये भी देखा होगा हमारे यहाँ जो child actors हैं वो missing हो चुके हैं, वो जा चुके हैं कहीं, they're lost. क्योंकि अपने आप को एज अ चाइल्ड एक्टर के साथ कैरी करते करते लीड रोल्स में आना और उधर अपनी जगह बनाना जहाँ अभी भी बहुत से लोग मौजूद हैं, उस ग्रुप तक आना, वो चीज, इस चीज ने मुझे ये सब कुछ सिखाया जो आज मैं बोल रही हूँ बैठ के. मगर ये जो चीजें सिखाने के साथ साथ आपको थोड़ा सा वो बिटर भी कर जाते हैं, थोड़ा सा सख्त भी कर जाते हैं, क्या मिनाल सख्त हो गई है? नहीं, आई थिंक मैं बिल्कुल भी सख्त नहीं हूँ. मैं आई एम वेरी पर्टिकुलर अबाउट फ्यू थिंग्स. जो चीज़ें मुझे मैं जब आपको बता लाइक लड़ाई झगड़े में नहीं, मैं वैसे अपने घर में बता रही हूँ कि मुझे थोड़ी सी मासियों से प्रॉब्लम्स होते हैं कि ये क्या कर रही हैं आप, ऐसे क्यों कर रही हैं, इसको ऐसे रखना है. बाकी मैं अपने आप को भी बड़ा यू नो आई ट्राई टू फॉलो अ टाइम टेबल फॉर एवरीथिंग, लाइक कि मेरी रूटीन क्या है. अगर मेरा ऑफ डे है तो उसमें मुझे पहले से पता होना चाहिए मैंने क्या करना है, क्योंकि ये चीजें बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं लाइफ में. साथ साथ आप काम करते हो, और जब मैं मिलती हूँ लोगों से जाके, इफ आई गो टू सलोन, वो सब मेरी शक्ल देख के खुश हो जाते हैं. दे कम एंड से कि वी मिस्ड यू, आप किधर थी इतने दिनों से, आप आई नहीं. और मैं उनसे तालियां मार के हंस रही होती हूँ, बातें कर रहे हैं, मुझे बड़ा मजा आता है इस तरह से लोगों से रैंडम बात करना, खुश होना. और बिल्कुल मेरे अंदर ये नहीं है, बोलो मत के तुम हो भी सिर्फ 21 साल के, आई मीन कम ऑन, यू आर स्टिल एट द हार्ट ऑफ इट स्टिल. आई रियलाइज ना उस वक्त काम के ऊपर तो मैं बड़ी बड़ी हो जाती हूँ थोड़ा, क्योंकि आपके ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी बहुत होती है. बट जैसे कैमरा ऑफ होता है मेरे अंदर से वो 21 साल की लड़की बाहर आ जाती है. और देखो ये कौन आया कोई देख लेगा, मैं नहीं देख रही कोई देख लेगा. मैंने एक चीज देखी है कि हमारे बहुत से लोगों के, ना सिर्फ इंडस्ट्री में कहीं भी, हम लोग बहुत रुकावट पेश करते हैं लोगों के लिए. मैंने नोट किया हमारे पाकिस्तान में काफी ज्यादा है लेग पुलिंग, लोगों को रोकना, उनको कन्विंस करना कि वो नहीं कर सकते, और अगर किसी ने कर दिया है तो कॉन्स्टली कुछ करना, जैसे कि ट्रोलिंग. बहुत ज्यादा ट्रोल लोग करते हैं, एक अच्छी चीज भी करते हैं मगर साथ ट्रोल भी करते हैं. और तुम्हारे तो एक सर्टेन सेंस ऑफ कॉन्फिडेंस आ गया है कि यू नो योरसेल्फ, यू नो कि तुम्हारी वर्थ क्या है, तुम्हें पता है कि तुम्हारा काम कैसा है, तुम्हें ये भी पता है कि तुम्हारे लिए कौन सी चीज सही नहीं है, कौन सी चीज सही और कौन सी चीज सही नहीं है. ये एक अपना जो होता है ना बाउंड्री बनाना कि ये मेरी लिमिटेशंस है इसको क्रॉस ना करो, ये कमाल चीज होती है. मगर बहुत से लोग जो तुम्हें फॉलो करते हैं उनके पास ये बाउंड्रीज अभी नहीं है, वो ये नहीं समझते और वो डर जाते हैं. व्हाट शुड समवन डू जो आपको कोई रोक रहा हो, कोई आपकी लेग पुलिंग कर रहा हो या ट्रोलिंग कर रहा हो, हाउ शुड दैट पर्सन रिएक्ट, चुप रहे या कन्फ्रंट करे? मुझे लगता है कि दूसरों का ओपिनियन आपके लिए मैटर करना ही नहीं चाहिए. मुझे ये लगता है, मुझे साफ ये बात लगता है, दे आर वेस्टिंग देयर टाइम एंड यू आर वेस्टिंग योर टाइम. अगर आप उनको ट्रॉल बैक कर रहे हो, सही है, अंटिल अनलेस इट्स फॉर फन इट्स कम्प्लीटली फाइन, बट अंटिल अनलेस इट गेट्स पर्सनल एंड इट्स अबाउट समथिंग वेरी पर्टिकुलर, कोई ऐसी बात हो, तो यू शुड नॉट बी अ पार्ट ऑफ इट, यू शुड बी कम्प्लीटली आउट ऑफ इट. और आपको कोशिश करनी चाहिए, मैं क्योंकि ये कोशिश करती हूँ कि
मैं ना ही पढ़ूं किसी चीज में, मैं कोई बात ना कहूं, बिकॉज लोग ना फिर आपको आप चाहे भी ना ना फील करना, बट आप जब एक चीज पढ़ते हैं ना शेरू, जब आप कमेंट्स पढ़ रहे होते हैं, चाहे 10,000 अच्छे कमेंट्स हो, लेकिन एक बुरा कमेंट हो ना, तो वो भी इंसान को, इंसान के दिमाग में वही रहता है, उसको अच्छे भूल जाता है, वो अच्छे कमेंट्स भूल जाता है. सो आई थिंक कि लोगों को ये चीज पता होनी चाहिए दैट दिस इज सोशल मीडिया, दिस इज नॉट योर पर्सनल लाइफ. आपको अपनी पर्सनल लाइफ के बारे में सोच के करना चाहिए जो आप सोशल मीडिया पे आके कर रहे हैं, जो आप चीजें आके बोल रहे हैं कि वो चीजें आपकी यहीं तक हैं. बट आई डोंट थिंक सो, यू कैरी इट विद योर सेल्फ एंड यू कैरी इट इन योर पर्सनालिटी, और वही चीजें आपकी पर्सनालिटी डेवलप करना शुरू हो जाती है, एंड इट मेक्स यू अ हार्श पर्सन, इट मेक्स यू अ बिटर पर्सन, इट मेक्स यू अ सेंसलेस पर्सन. या ऑल्सो मैं समझता हूँ कि मुझे थोड़ा सा अफसोस भी होता है टू बी ऑनेस्ट विद यू, स्पेशली कभी आई मीन देयर सच वंडरफुल थिंग्स पीपल आर राइटिंग, बट एक तो बंदा विल राइट समथिंग हॉरिबल. आई समटाइम्स वंडर क्या इनके फैमिलीज के पास कोई इम्यूनिटी है इस कोरोना से, क्या इनको वो अल्लाह नहीं देख रहा जो हम सबको देख रहा है, स्पेशली इस रमजान के महीने में, क्या वो सजदा करते हुए वो सोचते हैं कि वो कोई खास सितारे हैं जो उनको ये बाकी चीजें माफ हो जाएंगी, चाहे उन्होंने लिखा हो किसी बेवकूफ एंजल मम्मीज एंजल 2613 या कराची का लौंडा 1356. इंसान तो इंसान है, जब हर बंदे के ऊपर एक सर्टेन सेंस ऑफ ड्यूटी है टू बी नाइस एंड रिस्पेक्टफुल टू समवन, व्हेन विल दे स्टॉप? आई डोंट थिंक सो. आई थिंक ये मुझे, मैंने मैंने यही बात मैं सबसे कहूंगी कि अगर वाकई अगर आप लोग ये इस वक्त में भी नहीं समझ पा रहे कि दुनिया कितनी, आपको नहीं पता अगला मोमेंट क्या है, व्हाट इज द फ्यूचर, यू डोंट नो, आपको नहीं पता कि आप किसी का दिल दुखा के उसको क्या वो फील करा रहे होंगे और उसके दिल पे क्या गुजर रही होगी, उस पर क्या वो हर्ट हुआ है उस बात से या नहीं हुआ. आपको ये नहीं पता कि कल तक हम अपने घरों में हम घूम रहे थे, फिर रहे थे, बैठे हुए थे, ट्रैवल कर रहे थे, चल जिंदगी गुजार रहे थे, बट नाउ वी आर स्टक इन आवर ओन हाउसेस. यू डोंट रियलाइज इट कि लाइफ इज अनप्रेडिक्टेबल and you should be very very responsible ki aapke upar responsibility hai. If you are on social media, you carry the responsibility to teach and tell people something new they don't know, they are not absolutely here to learn hate. Hum wohi cheeze kyunki social media pe chote bacche bhi bahut hote hain, we are using social media as you know लाइक अ बिजनेस, ये हमारे लिए बिजनेस है, लेकिन लोग जो प्राइवेट अकाउंट्स हैं, जो लड़कियां हैं जो हमें फॉलो करती हैं, जो लड़के हमें फॉलो करते हैं और जो हमें पसंद करते हैं, दे आर फॉलोइंग इट, उनके लिए एक अलग सी चीज है, दे हैव प्राइवेट अकाउंट्स, वी कांट लुक इनटू देयर प्रोफाइल्स कि वो क्या कर रहे हैं वो क्या नहीं कर रहे, लेकिन वो लोग आके हमारी पिक्चर्स पे, देयर इज नॉट मच टू सी देयर आल्सो. जो लोग बुरी चीजें लिख रहे होते हैं उन बेचारों के प्रोफाइल्स में कुछ होता भी नहीं, एक कंधे की तस्वीर होती है, कुछ भी नहीं होता. सैड. आप आके क्या बातें आप सोचते हैं, आपके दिमाग में कैसी इतनी गंदी बातें आती हैं जो आप लिख के चले नहीं आके. एक दो तक पॉज हो गया था. अच्छा चलो, लेट्स टॉक अबाउट द गुड थिंग्स. लोग तुम्हें प्यार भी इतना करते हैं, तुम्हें इतने ज्यादा मैसेज करते हैं, तुम्हें लगता है कि इनकी एफर्मेशन के साथ साथ, इनकी लव और इनकी मोहब्बत के साथ, स्पेशली इस वक्त में तुम एक एक्स्ट्रा एक कोई ऐसी चीज निकाल रही हो, ताकत जो शायद पहले तुमने इसके बारे में सोचा नहीं था? मैं अपने लिए बिल्कुल कर रही हूँ. आई हैव फ्यू फियर्स इन माई लाइफ, ठीक है. आई हैड अ फियर ऑफ डीप सी डाइविंग, आई डिड दैट. आई हैव अ फियर ऑफ ड्राइविंग अलोन. यू डू? बट आई, No, I don't drive. I met an accident पहले, तो I left driving completely. But आज कल रात में मैं सो रही थी और सोते सोते मैंने सुबह सोचा कि मेरे पास पता नहीं फिर इतना टाइम होगा कभी कि नहीं होगा एक नई चीज सीखने के लिए लाइफ में. मैंने कहा मेरा रोजा भी होता है, मैं उठती हूँ, नमाज पढ़ती हूँ, थोड़ा सा आपने सिपारा पढ़ा, फिर आप बैठ जाते हैं, आप टीवी देखें, तो आई शुड यूटिलाइज दैट टाइम ना कहीं ना कहीं. सो आई कॉल्ड माई ड्राइवर, मैंने कहा चलो यार आज तो गाड़ी चलाने चलते हैं भाई. So I went out, I drove the car, मैं पूरा रोड पे गाड़ी चला के आ रही हूँ, मेरा ड्राइवर मुझे पूरा cheerleading कर रहा कि मनाना भी अब इतनी अच्छी ड्राइव कर रही है, I was so happy. And I think this is the energy जो मैं अपने लिए करती हूँ ना, वो energy मैं radiate करती हूँ सामने वाले में. I was happy today. See, I look happy. You look happy all the time. I've never seen you not look happy. Whenever I see you look happy. मनाला भी तुमने, मैं तुम्हारे काम के बारे में थोड़ा सा बात करना चाहूंगा, बिकॉज आई जस्ट होप कि सारे जो लोग देख रहे हैं, दे रियली गॉटन टू नो यू द वे आई जस्ट गॉटन टू नो यू, एंड आई एम रियली रियली हैप्पी कि मैं कुछ नए, इतना नया तुम्हारे बारे में जाना हूं, बिकॉज देखो हम लोग एक दूसरे को
मिलते हैं सोशली, मेरी मुनीब से फिर भी और तो एम से ज्यादा मुलाकात हो जाती है, बिकॉज़ आई सी द मोर, वो लोग साथ साथ होते हैं हमेशा, साथ साथ होते हैं, तुम जरा अलग अलग होती है और तुम जरा निकलती भी बहुत कम हो, मैंने नोट किया। हाँ, मैं थोड़ा थोड़ा कम निकलती हूँ, मगर वो ये तो मेरे लिए बहुत अच्छा था। आई हैव गॉट टू नो यू, मैं बड़ा इंप्रेस हुआ तुम, लाइक तुम्हारे अंदर जो अकल थी मैं सोचा भी नहीं था कि तुम्हारी इतनी छोटी उम्र में माशाल्लाह से होगी। तो मैं बाकी लोगों के लिए मैं इसको सवाल पूछूंगा, तुम्हारा काम, तुमने काम इतने कम टाइम में इतना ज्यादा तुमने काम किया, इतने ज्यादा एक्टर्स के साथ काम किया, इतने ज्यादा प्रोड्यूसर्स, इतने ज्यादा राइटर्स के साथ काम किया, कोई ऐसा ड्रामा जो तुम सोचती हो कि हाँ ये जो था अगर मेरे कोई पिछड़ा करूं तो ये मेरा नंबर वन होगा बिकॉज ऑफ माई परफॉर्मेंस, वो कौन सा था? I think when I got a chance to play a lead role in Hum TV's drama Parchhai, वो मेरी जिंदगी का पहला लीड रोल था और उसके पीछे भी एक स्टोरी है। सी मैं आपको बताई थी ना, एमएन मेरा कोई कॉम्पिटिशन नहीं है, इट इज रिलेटेड टू एमएन, नाउ आई एम गोइंग टू क्लियर द कंफ्यूजन जो मैंने बोलना चाहिए थी। एमन को वो प्रोजेक्ट ऑफर हुआ था और एमन ने पूरी प्रिपरेशन की थी उस प्रोजेक्ट के लिए एंड एमन वाज डूइंग इट, और एमन की एक दिन की शूट भी हो चुकी थी, बट समहाउ कुछ मसला हुआ, एमन नहीं कर पाई वो प्रोजेक्ट एंड दे हैड टू यू नो रिप्लेस इट, एमन ने छोड़ दिया था वो प्रोजेक्ट। सो आई गॉट अ कॉल और उन्होंने मुझे कहा कि हम ये प्रोजेक्ट कर रहे हैं, लीड पर है और यू नो हमाद फारूकी उसमें असद जब्बल डायरेक्ट कर रहे हैं। मैंने सोचा यार ये तो वही प्रोजेक्ट है जिसके लिए एमन ने तैयारी की थी, और आई फेल सो बैड कि यार ये ना होना कि मैं मैंने कहा अच्छा आप रुकिए मैं आपको बताती हूँ। आई कॉल्ड एमन, मैंने कहा हानी जो प्रोजेक्ट तुमने छोड़ा है ना वो प्रोजेक्ट मुझे ऑफर हुआ है लेकिन मैं दिल नहीं कर रहा करने के लिए बिकॉज इट वॉज योर प्रोजेक्ट। सो कहती है कि मिनाल आई थिंक कि वो प्रोजेक्ट मैंने छोड़ा ही इसीलिए ताकि तुम कर सको, बिकॉज इट्स अ वन टाइम चांस, इट्स अ ब्यूटीफुल स्क्रिप्ट, यू शुड डू इट। आई टेल यू कि मैंने उसके बारे में क्या क्या सीखा है, मैंने क्या क्या चीजें उसके बारे में प्रिपेयर की थी और मैंने वो प्रोजेक्ट किया एंड इट वाज अ बिग हिट माशाल्लाह एंड माशाल्लाह। उसके बाद लोगों ने मुझे बहुत ज्यादा पसंद किया और उसका कैरेक्टर नेम था परी, तो आज तक मुझे जो लोग बाहर मिलते हैं वो मुझे परी परी बोलते हैं। तो इट मेक्स मी सो हैप्पी, सो आई थिंक परछाई इज वन। Your besides that, तुम्हारे जो co-stars हैं वो तुम्हारे भी बड़ी बड़ी तारीफ करते हैं। आज इमाद इरफानी से मेरी बात हो रही थी एंड मैं बता रहा था कि इमाद वाज सेइंग कि शी इज नॉट ओनली अ ग्रेट ह्यूमन बीइंग बट शी इज वेरी प्रोफेशनल, बहुत प्रोफेशनल है, बहुत ही शी इज ऑलवेज रेडी, ऑलवेज प्रिपेयर्ड, डज हर होमवर्क एंड दैट्स व्हाट मेक्स हर अमेजिंग, दैट्स प्रीटी अमेजिंग फॉर अ 21 ईयर ओल्ड। या आई थिंक सोचे यू नो आप जब किसी एक्टर के साथ, बिकॉज मैंने इमाद के साथ फर्स्ट टाइम प्रोजेक्ट किया और अभी हमारा इंशाल्लाह रमजान के एंड में उसकी टीजर्स आने होंगे, जब मुझे पता चला था ना कि मैं इमाद इरफानी के साथ प्रोजेक्ट करने वाली हूँ, सो मुझे कुछ समझ नहीं आया, मैंने कहा ओके, क्योंकि उनका चीख इतना ज्यादा हिट हुआ था एंड आई वाज की यार मैं इतनी छोटी हूँ, यू नो ही इज अ वंडरफुल एक्टर, पता नहीं मैं कैसे उनके साथ स्क्रीन पे, क्या मैं वो एनर्जी मैच कर पाऊंगी, क्या मैं वो लेवल मैच कर पाऊंगी, बिकॉज ही इज वेरी जेंटलमैन, ही इज वेरी पोलाइट, और ये चीज आपके कैरेक्टर में और आपको ऑन स्क्रीन देखने में समझ आती है लोगों के बारे में। सो व्हेन आई मेट हिम और मैंने उनके साथ प्रोजेक्ट स्टार्ट किया, काम शुरू किया, और मैंने जितनी चीजें उनसे सीखी है ना, आई डोंट थिंक सो कि मैंने किसी और एक्टर से सीखी है। मैंने उनको देखा है कि वो वाकई अपना अपने वो मैं इतना होमवर्क नहीं करके आती, मैं स्क्रिप्ट पूरा पढ़ती हूँ, बट आई हैव अ वेरी गुड मेमोरी माशाल्लाह, सो मुझे पूरी चीजें याद रहती हैं कि मुझे ये चीज है। बट आई यूज टू वॉच कि वो आते थे सेट पे अपनी स्क्रिप्ट लेकर और उनकी पूरी मार्किंग्स वही भी होती थी और मैं उनका स्क्रिप्ट देखती थी, तो अंडरलाइन चीजें मैं उनसे पूछती थी, इमाद यार आपने अंडरलाइन क्यों किया है, इसका क्या मतलब है, मैंने कभी इतना होमवर्क नहीं किया। सो कहते कि ना बिकॉज आपको जरूरत नहीं है ना, मैंने कहा मुझे भी जरूरत है, यू हैव टू टीच मी दिस ट्रिक की क्या है, बिकॉज ही इज अ वंडरफुल पर्सन और उन्होंने मुझे इतनी सारी नई नई चीजें सिखाई। मुझे भी नहीं पता था कि इमाद इतना प्रोफेशनल है, इमाद तो सोचते देर से जाता हूं। मैंने फर्स्ट टाइम प्रोजेक्ट किया था तो आई वाज एक्साइटेड एज वेल, यू नो, टू शेयर अ स्क्रीन विद समवन जो फेमस भी है और अच्छे लोग उन्हें पसंद भी करते हैं, सो आई एम रियली एक्साइटेड कि मेरा जब भी प्रोजेक्ट ऑन योर हो एंड इट्स अ ब्यूटीफुल कैरेक्टर एंड आई थिंक शेरू, इमाद और मेरे जो डायरेक्टर थे आबिस रजा, उनके बगैर उन दोनों की हेल्प के बगैर मैं वो कैरेक्टर नहीं कर पाती। मुश्किल कैरेक्टर था, इट इज अ नेगेटिव कैरेक्टर बट इट्स समहाउ अ वेरी डिफिकल्ट नेगेटिव कैरेक्टर, यू नो। अरीबा हबीब भी मेरे साथ हैं, शी इज प्लेइंग माय सिस्टर एंड ही इज माय सिस्टर्स हस्बैंड, सो इट्स अ प्रोजेक्ट का जलन जलन, आई लाइक द नेम टू, या सो अच्छा
सो जब मैंने वो मैं सब सीन के लिए उनके सामने आके खड़ी होती थी ना, तो वो कहते थे इट्स ओके मनाल, आप करो, आप टेक योर टाइम, बिकॉज मुझे कभी कभी मुझे इतनी शर्म आती थी, वो ऐसी लाइंस लिख देते हैं कभी कभी डायरेक्ट राइटर्स कि वो आप बोलते हुए ना आपको बड़ी शर्म आती है. सो मैं असली में शर्माना शुरू कर मुझे बहुत डिफिकल्ट हो रहा है इस वक्त. सो ही मेड मी फील वेरी कम्फर्टेबल थ्रू आउट. और आबिस रजा, आई थिंक डायरेक्टर और को स्टार्स की जितनी हेल्प आपको एक बेटर एक्टर बनाने में मिलती है, उतना आपको कोई हेल्प नहीं कर सकता. सो आई एम रियली थैंकफुल टू हिम. And that's very big of you to actually thank him, because ये कोई मानता भी तो ना कि किसी एक्टर ने मेरी इतनी मदद की. And I'm really glad that जो तुमने मुझे भी बताया इमाद के बारे में, इमाद को मैं जानता हूँ शुरू से और मुझे नहीं पता था कि वो इतना कोई प्रोफेशनल टैलेंटेड एक्टर. अब तो उसकी फोन करके जाता हूँ, उसकी इज्जत करूंगा, तो मैं इसको इरफानी करके मैं छोड़ देता हूँ. आपको पता है शेरू, मैंने कभी किसी एक्टर के साथ ना इतनी ज्यादा बैठ के लाइन की रिहर्सल नहीं की, बट इमाद को हर वक्त रिहर्सल करनी होती है. इमाद चाहते हैं कि प्रॉपर प्रिपेयर हो सीन और हम अपना बेस्ट करें. और मैंने ये चीज भी उनसे सीखी जब मैं दूसरे सेट पे गई ना, तो मैंने देखा कि यार इमाद अब इधर तो वो वाला आपको को एक्टर दोबारा से नहीं मिलेंगे ना, देयर इज सम अदर एक्टर. सो बट आई ट्राइड कि मैंने वो चीज अपने अंदर कैरी रखी. आई लर्न इट फ्रॉम हिम कि आपको अपने अपना अपनी प्रिपरेशन करनी चाहिए. आप जितनी पॉसिबल प्रिपरेशन कर सकते हैं वो आप करें. सो आई एम डूइंग इट. और आई कांट वेट फॉर दिस वन. आई कांट वेट. या यू शुड. इसके टीजर्स आने वाले हैं, आई एम गोना सेंड यू पर्सनली. नेटवर्क कौन सा? एआई बाय डिजिटल. प्लीज मुझे भेजना कि मैं जरूर देखूंगा. लिसन, हमने तुम्हारे इतना वक्त लिया है, तुम थोड़े से हमें थोड़े से गाइड करते हुए जाती भी जाओ. तुम्हारे इतने फैंस हैं, तुम्हें देख रहे हैं मेरे दोस्त यार, हमारे सारे फैमिली, बाकी के लोग जो घर पे बैठे हैं सारे देख रहे हैं. एंड दे सी अ पॉजिटिव एनर्जी पर्सन, दे सी समवन जिसके अंदर एक सेंस और एक स्पिरिट ऑफ लाइफ है, अपनापन है. वो चाहती है कि वो अपने आप से अपने एक्सपीरियंस से सीखे, अपने आप को पहले लेके आए, क्योंकि वो दूसरे लोगों की मदद कर सके, which is what I like the most about you. Not just self-love, self-life for others is just amazing. All of this energy, all of this wonderfulness, what is the one thing we should all do at this time to find that kind of energy in this difficult time? हमें क्या करना चाहिए, according to you? मैं जो आजकल कर रही हूँ, I think you should start learning things about yourself. आप छोड़ दें ये चीजें. लोग चीजें ढूंढ रहे करने के लिए, लोग साइकिल चला रहे हैं, लोग प्लांट्स कर रहे हैं, लोग वर्कआउट कर रहे हैं, सब करें, लेकिन दिन में 20 मिनट्स एटलीस्ट अपने आप को दें टू थिंक अबाउट थिंग्स. जो पीछे क्या क्या चीजें गलत हुई हैं, क्योंकि मैं इस तरह करती हूँ, मैं ना साथ में सोते हुए रिवाइंड चली जाती हूँ पूरे दिन में. मैं सोचती हूँ कि जब अगर मैंने किसी से लड़ाई की है, अगर मेरी कोई जरा भी आर्गुमेंट हुई है घर में, तो वो किस पॉइंट से शुरू हुई थी, वो क्या था पॉइंट, ताकि अगर नेक्स्ट टाइम वो पॉइंट मेरी लाइफ में आए तो उसका रिजल्ट ये ना हो जो था. उसका रिजल्ट थोड़ा ऑपोजिट होना चाहिए ना, क्योंकि यू रिएक्ट टू थिंग्स. कुछ अननेसेसरी चीजें होती हैं लाइफ में. सो आई थिंक आपको अपने लिए सोचना चाहिए. आई थिंक दिस इज द ओनली टाइम यू कैन लर्न सो मेनी डिफरेंट थिंग्स अबाउट योर सेल्फ, बिकॉज आई डिड. And I think जब एक बंदा कर सकता है ना दुनिया में, तो सब कर सकते हैं. I love that answer. Probably one of the best answers I've heard throughout. I mean, oh, any message, any last message to your fans who are watching? Yeah, last message to you as well. Because मैं देख रही हूँ, जब मैंने लाइव अभी शुरू किया था, it's a big responsibility, Sheru. It's a very big responsibility to actually ask questions to somebody, because कुछ ऐसे भी लोग होते हैं, like मैं आपने आप नहीं सोचते कि शायद वो आगे से आपको किस तरह से रिप्लाई करेंगे, क्या वो आपसे बात करेंगे, बिकॉज इट्स नॉट, आप सामने नहीं बैठे हुए, वो लाइव पर हैं. कुछ लोग होते हैं आपको, लेकिन जो एनर्जी आप कैरी कर रहे हैं, जो सवाल आपने मुझसे आज किए हैं, वो बहुत ही डिफरेंट थे, वो बहुत अच्छे थे. एंड आई रियली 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 लाइक इट कि आपने वो सवाल मुझसे किए हैं जो एक्चुअली मुझसे रिलेटेड है. कोई ऐसी बात नहीं थी कि हमें क्या करना चाहिए. और जो लोग आजकल मसले में देख रही हूँ आके लाइव भी, कोरोना वायरस को डिस्कस करना, वो चीजें डिस्कस करना, वो चीजें लोग यहाँ हमें देखते हैं, थोड़ा टाइम निकालते हैं. सी 2000 आपको जानने के लिए, आपको जानने के लिए 2000 लोगों को बिठाना बहुत मुश्किल बात है. एंड यू आर डूइंग इट. I'm not doing it, meri jaan. You're doing it. Kabhi apna save kar rakhna lena. This is because of you as well, na. You are asking me a lot of good questions, and we are making it more interesting and more interesting and more interesting, and people are liking it. They don't want to leave. You know, can I tell you something? Agar meri 11:30 baje wo dusri class na hoti, main to jata bhi na. Maine kya jana hai? Is mushkil waqt mein, maine pata kya jana hai? Maine jana ki
क्या चीज, सही बात में सही इंटरेस्ट चीजिंग क्या है, लाइक व्हाट इज द रियल इंटरेस्ट, किस चीज में आप ज्यादा सोचते हैं? पहले मुझे लगता था इंटरेस्ट होगा मजे की पोस्ट लगाना, फिर मुझे लगता था इंटरेस्ट होगा प्यारा लगना, फिर मुझे लगा इंटरेस्ट होगा कोई चीज ऐसे करना जो कॉन्फ्लिक्टिंग हो के यू नो स्कैंडल हो, मगर मैंने देखा कि इस मुश्किल वक्त में सही चीज भी निकली है, जो है कि आपका सिर्फ एक्चुअल इंटरेस्ट है ना ऑथेंटिसिटी में, ऑथेंटिक चीजों में, जेन्युइन चीजों में। जो जेन्युइन सवाल मैं पूछ रहा हूं वो मैं आई एम नॉट डूइंग इट बिकॉज मेरे आदमी जवाब आ रहे हैं, मैं सोचता हूं कि मैं ये सवाल पूछूं जो लोगों को अच्छा लगे, अच्छा बताएं आजकल प्यार किससे है, या और ये बताएं, ये बताएं कि अब कोरोना के अंदर ये हो रहा है आप इसके बारे में क्या करेंगी, बिकॉज कोरोना के मार्क्स लेने। मैं जो तुम कह रही थी ना, तुमने एक बात की थी परवाह नहीं होनी चाहिए कि दूसरे लोग क्या, व्हाट अदर पीपल थिंक, यू शुड थिंक अबाउट योरसेल्फ। मैंने देखा जब वो करते हो तो ऑटोमेटिकली रिस्पॉन्ड करते हैं। मैं जानना चाह रहा था तुम्हें, आज मैंने सोचा था मैंने मिनाल को फोन पहले नहीं करना, मैं उसको इधर ही जानूंगा, इधर ही सवाल पूछूंगा, जो मुझे जवाब देगी उसका मैं उसके बाद नेक्स्ट जवाब निकालूंगा, बिकॉज मैं जो इंटरेस्टेड हूंगा। ऑथेंटिसिटी तुमसे निकली, ऑथेंटिसिटी मुझसे निकली, तुम जेन्युइन मैं जेन्युइन लोग खुश, और अगर हम सारे दूसरे के साथ जेन्युइन और ऑथेंटिक होते सोचो तो लाइफ में सिर्फ मोहब्बत ही होगी, लाइफ में सिर्फ काइंडनेस होगी, ऐसी लोग खुशी खुशी सबसे बात कर रहे होंगे, ऐसी जिंदगी हसीन होगी। बिल्कुल बिल्कुल, अल्लाह करे तुम्हारी जिंदगी हमेशा हसीन रहे, मैं अल्लाह करे हमेशा खुश रहूं, और अल्लाह करे कि तुम्हारे पास अल्लाह ने प्लेटफॉर्म तुम्हें दिया है, जो तुम्हें एक शोहरत दी है, उस शोहरत से तुम जिस तरह लोगों को खुश रख रहे हो उसके साथ साथ तुम उनको ऑथेंटिक एंड जेन्युइन भी रखो, और उनको याद दिलाती रहो कि मेहनत मशक्कत और अपनी फैमिली के लव के अलावा जिंदगी में बहुत कुछ भी नहीं है, जिंदगी में कुछ भी नहीं है। बिल्कुल, थैंक यू सो मच फॉर हैविंग मी हियर, थैंक यू फॉर कमिंग, बिकॉज मुझे मैंने ये बात बिल्कुल रियलाइज कर दी थी, कर ली है, मैंने 5 बार लाइव सेशन किया, और सवाल पूछना और सवाल सोचना बड़ा मुश्किल है, क्योंकि जब आप सामने बैठे होते हैं ना, यू गेट वेरी कॉन्शियस कि मुझे क्या क्या सवाल करें नेक्स्ट, कभी कभी कॉन्वर्सेशन बोरिंग भी हो जाती है। So, but I am proud of you. You speak so well. You asked me a lot of nice questions, and I had a lot of fun with you. And I can't wait ki hum dobara se kisi TV ke channel pe baith ke aaram se ek interview karenge isi tarah se. Zarur. And bata kya, main samajhta hu ki tum apne aap ko bahut kam credit de rahi ho. Jis tarah tum jawab deti ho, jis tarah tum uske bare mein sochti ho, khule khule jawab nahi hote ki haan maine socha, aur ek random pre socha hua jawab tum de do. Tumhare jawab bade tumhare jawab jo the wo bahut na sirf उस सब्जेक्ट के बारे में थे, मगर थॉट प्रोवोकिंग थे, मुझे अपने सवाल बहुत इजी थे, बिकॉज जो तुम बात कर रही थी थॉट प्रोवोकिंग थी। तो तुम्हें भी ये याद रखना चाहिए कि अगर जब तुम चाहो और ये इंटरव्यू करो, नेक्स्ट टाइम तुम उनको ना देखो, तुम उनकी सिर्फ आवाज सुनो, जब तुम उनकी आवाज सुनोगे और उनकी बातें सुनोगे तुम कुछ भी पूछ सकती हो, बिकॉज अल्लाह ने तुम्हें बहुत माशाल्लाह से अकल दिया। थैंक यू सो मच, आई एम गोना ट्राई दैट ट्रिक नेक्स्ट टाइम, I'm not going to look into their things, I'm going to hear their voices and ask questions. I just listen to your voice. I just say, okay, ye kya, when you don't talk to the person, well, you know, we talk. But kabhi when this you is a listen, vocal expression, na? Aapko pata chal jata hai ki samne wala kitna interested hai aapse baat karne mein. So aapko pata hota hai aapne usse kya sawal karna hai, kya nahi karna. Bilkul sahi keh rahi ho. Mujhe bahut maza aaya. Main phir se bulaunga to aaogi. जरूर आऊंगी इंशाल्लाह। ठीक है, मैं फिर फोन करके बच्चे को बताता करूंगा। एंड माय सलाम टू योर पेरेंट्स, माय सलाम टू योर ब्रदर एंड टू योर सिस्टर एंड एवरीवन एट होम, अपना ख्याल रखना, रमजान मुबारक हो, एंड आई एम सो ग्लैड यू केम। थैंक यू सो मच, सलाम टू योर मॉम एज वेल, मी टू एवरीवन, लास्ट यू पुश एंड गेट टू सून आंटी, बाय, खुदा हाफिज, बाय गाइस, बाय, थैंक यू। सो गाइस, दैट वाज the wonderful, the smart, the talented, and most importantly, the humble and kind Minal. ये इसकी बहुत अच्छी मुझे बात लगी। उसके हर जवाब के अंदर एक depth था, उसके हर जवाब के अंदर एक reasoning थी। वो इस तरह सिर्फ जवाब नहीं दे रही थी, वो जवाब दे रही थी because वो उसको believe करती थी। She believed in what she felt, and what she believed in was because of experience. And I hope that हम सबको इस तरह के experiences मिले। आप लोग बहुत अच्छे थे, सारों का बहुत शुक्रिया, आप लोगों ने join किया। I know कि ये मुश्किल वक्त होता है, आप time निकाल के हमें time देते हैं, और हमारी कोशिश होती है कि हम आपको पॉजिटिविटी आप तक पहुंचाएं। थैंक यू मिनाल, इफ यू आर वॉचिंग, यू आर स्वीटहार्ट, एंड आई एम रियली रियली सो एक्साइटेड फॉर ऑल योर न्यू प्रोजेक्ट्स, एंड अल्लाह करे यू रीच ग्रेट हाइट्स, एंड आप सब अपना ख्याल रखिएगा। थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग, फॉर दोज हु आर इंटरेस्टेड इन आवर अदर क्लास, अब मैं दूसरे द वर्ल्ड ऑफ एचएसवाई पे वी आर गोइंग टू हैव एन इनक्रेडिबल मेकअप ट्यूटोरियल विद बीना खान, टू ज्वाइन मी इफ यू कैन, आई विल सी यू गाइस सून, अल्लाह हाफिज़।